जेएमसी की मशीन का निडल पोजीशन करने के लिए हम सबसे पहले पी अपन बता के रखेंगे। P1 आएगा, उसके बाद ये प्लस वाले से नहीं सॉरी माइनस वाले को दबाएंगे तो जल्दी आ जाएगा 75 के बाद ऐसे बटन दबाएंगे, उसके बाद इन 108 ऐसे नंबर आएगा, उसके बाद ये पुल्ली घुमाएंगे तो ये ऐसे सेटिंग होता है। अब ये बिल्कुल टॉप पे करके ये आपका बिल्कुल टॉप पे चला गया, ठीक है। टॉप पे जाके इसको यहाँ सेट कर देंगे, उसके बाद इस दबा देंगे, P दबा देंगे, सेट हो गया।